نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعلني وزيرا من أهلي. اللهم فقهنا في الدين، اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. آمين يا رب العالمين. اللهم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. آية الكرسي ہم کہہ رہے تھے کہاں تک ہم نے کر لیا تھا، شفاعت کا کانسیپٹ ہم نے کر لیا تھا، اللہ بإذنہ یہیں تک ہم نے کیا تھا، ٹھیک ہے؟ اچھا، جو ہم نے آیت الکرسی کا انٹروڈکشن پڑھا تھا نا، اس کے اندر جو میں کہہ رہی تھی کہ مجھے صحابی کا نام یاد نہیں آ رہا، وہ میں ٹھیک نام لے رہی تھی، عبی بن کعب جو ہے نا وہی تھے صحابی، صحیح نام لیا تھا میں نے. جو منافق تھا نا اس کا نام تھا عبداللہ بن عبی بن سلول. عبداللہ میرے ذہن سے اس وقت نا مکس ہو گیا، بیسکلی مکس مکس ہو گیا تھا، یاد مجھے تھا لیکن مکس ہو گیا. تو جو منافق تھا نا اس کا نام ہوتا ہے عبداللہ بن عبی بن سلول، اور جو صحابی تھے وہ عبی بن کعب ہی تھے، ٹھیک ہے؟ جن سے ریلیٹڈ میں نے آپ کو حدیث بتائی تھی، جن سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کہ کون سی قرآن مجید کی عظیم ترین آیت ہے، تو ان سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیوں پوچھا؟ کیونکہ ان سے قرآن سے ان کو قرآن سے بہت زیادہ لگاؤ تھا، محبت تھی، اور قرآن کی قرآت کے لیے وہ فیمس بھی تھے، مشہور بھی تھے، اور اس کے بعد بھی قرآن کی قرآت کے لیے ہی وہ فیمس رہے ہیں. چلیں، ہم یا عالم پہ تھے، یہاں سے ہم سٹارٹ کر رہے ہیں. یعلم ما بین ایدیہم وما خلفہم. یعلم وہ جانتا ہے، ما جو بین ایدیہم ان کے سامنے ہے، وما خلفہم اور جو ان کے پیچھے ہے. سو دس از دا ففتھ سینٹینس، اور ہم نے اس کو سٹارٹ بھی کر لیا تھا اس دن. اس کا مطلب کیا ہے؟ جو سامنے ہے اور جو پیچھے ہے، یوزلی اس کا مطلب یہ ہوتا ہے، سامنے کا مطلب ہے کہ جو کہ اعمال ہم نے آگے بھیج دیے ہیں، جو جو عمل میں نے کیا، چاہے وہ اچھا عمل ہے چاہے وہ برا عمل ہے، جو میرے سامنے ہے یعنی جو کہ میں کر چکی ہوں یا ابھی ابھی ایٹ دی مومنٹ کر رہی ہوں، وہ سارے اعمال اس کے اندر آئیں گے. پھر اگلا کیا ہے؟ وما خلفہم، جو بھی اس کے ان کے پیچھے ہیں. پیچھے کیا ہوتا ہے؟ جو کہ ابھی فیوچر میں میں نے کام کرنے ہیں، چاہے وہ اچھے کام ہوں یا پھر برے کام ہوں، ٹھیک ہے؟ جو بھی میں نے کرنا ہے اور جو میں کر چکی ہوں، جو کر رہی ہوں، یعنی پریزنٹ پاسٹ اینڈ فیوچر، ایوری تھنگ از نون ٹو اللہ. اللہ تعالیٰ اس سب کو جانتے ہیں، اس سب کی ڈیٹیل جانتے ہیں. پھر اس کا دوسرا مطلب کیا ہوتا ہے؟ دوسرا مطلب ابھی بتانے جا رہی ہوں، جو کہ پہلے مطلب سے ملتا جلتا ہے، اس لیے اس کو دھیان سے ہی سنیے گا. دوسرا مطلب اس کا یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ جانتے ہیں جو انسان نے آگے بھیجا ہے اور جو پیچھے ہے. مطلب یہ کہ آگے انسان نے کیا اچھائی بھیجی ہے اور پیچھے کیا اچھائی فالو کر رہی ہے اس کو، یعنی کچھ اچھائیاں وہ ہوتی ہیں نا جو صدقہ جاریہ ہوتی ہیں، کچھ خیر ایسی ہوتی ہے جو کنٹینیوس نہیں ملتی ہے. فار ایگزامپل، میں نے ایک مدرسہ بنایا، تو وہ بنا کے میں نے وہ آگے بھیج دیا، اب اسی مدرسے سے کنٹینیوسلی خیر جنریٹ ہو رہی ہے، کنٹینیوس صدقہ جاری ہے، جاری ہمیشہ ہمیشہ کے لیے، یعنی جب تک اس مدرسے کا فائدہ، اس سے فائدہ اٹھایا جاتا رہے گا، تب تب وہ ثواب جو ہے کنٹینیو ہوگا. یعنی وہ ایک ہی عمل ہے، اچھا عمل، جو کہ پاسٹ میں کیا ہے اور فیوچر میں اس کا عمل جاری ساری ہے، ٹھیک ہے؟ پہلے کیا کیا اور پیچھے کیا آ رہا ہے، پیچھے اسی کا ثواب ایز اے جاریہ عمل آتا جا رہا ہے، صحیح. اسی طرح برائی کا ہے، جسے سیئات کہتے ہیں نا برائی کو، تو سیئات جاریہ بھی ایگزسٹ کرتی ہیں، جو کنٹینیوس برائیاں ہوتی ہیں. تو آگے یعلم ما بین ایدیہم، جو ان کے آگے ہے اس کو اللہ تعالیٰ جانتے ہیں، مطلب جو برائیاں کر کے انسان نے آگے بھیج دی، اور وہی برائی جو اس کے لیے صدقہ جاریہ بنی ہوئی ہے وہ اس کے پیچھے آ رہی ہے.
फॉर एग्जाम्पल कुछ लोग किसी को बता देते हैं जी ये गाना सुनो, अब उन्होंने चाहे एक दफा सुना और एक दफा बताया हो तो वो एक दफा का गुनाह है जो आगे भेज दिया। अब जिसको बता दिया वो मुसलसल सुने जा रहे हैं, मुसलसल सुने जा रहे, तो वो गुनाह क्या बन गया उसके लिए? सही आते जारिया बन गए और वो मुसलसल उसके पीछे आ रहे हैं, मुसलसल उसको उसका गुनाह मिलता जा रहा है। ठीक है, तो ये मतलब भी इसका लिया जाता है। आगे देखिए, और जो इसका स्ट्रक्चर वाइज मतलब लिया जाता है वो भी मैं आपको बता देती हूँ। स्ट्रक्चर की हम बात कर रहे थे, इस आयत की चार आयतें गुजर गई हैं, सॉरी चार सेंटेंसेस जुमले गुजर गए इस आयत के अंदर, ये पांचवा जुमला है और नीचे चार दोबारा है, मतलब ये सेंटर में आया है जुमला, दरमियान में आया है। तो इसका जो सिर्फ इसके स्ट्रक्चर के हिसाब से ना, इससे हम ये भी डिराइव कर सकते हैं कि इसका मतलब ये भी है कि अल्लाह जानता है जो कुछ भी सामने है और जो कुछ भी पीछे है। अच्छा, पीछे का मतलब बैक साइड नहीं होता, पीछे का मतलब यही होता है जो उसके बाद आने वाला है, जो उसको फॉलो कर रहा है। ठीक है, जो आफ्टर डैट है ये इसका मतलब होता है। तो यहाँ पर मजीद एक मतलब स्ट्रक्चर के हिसाब से क्या है कि अल्लाह ताला को पता है कि जो आयतें पहले हैं और हमने पढ़ ली हैं, यानी ये चार जुमले जो आयतल कुर्सी से पहले हैं, में पहले मौजूद है हमने पढ़ लिए, और जो चार जुमले अब बाद में हैं वो अब हम पढ़ने लगे हैं। तो ये सारा स्ट्रक्चर जो सब कुछ अल्लाह ताला को पता है, तो ये भी डेफिनेटली इसके अंदर ये कॉन्सेप्ट भी शामिल हो जाएगा। बेसिकली हर वो चीज, सब कुछ जो हमने आगे भेजा है और जो भी अभी पीछे आ रहा है, आने वाला है, फॉलो कर रहा है हमारा फ्यूचर, वो सब अल्लाह ताला को पता है। ठीक, अब अगला सेंटेंस देखिए, नंबर 6, वला और नहीं, युहीतूना बिशयइन मिन इल्मिही इल्ला बिमा शाह, वला युहीतूना, और नहीं वो अहाता कर सकते। अहाता करना क्या होता है? घेर लेना, या किसी चीज को मुकम्मल तौर पर समझ लेना, मुकम्मल तौर पर किसी चीज को कब्जे में ले लेना, ये सब कुछ अहाता होता है। और वो अहाता नहीं कर सकते अल्लाह के इल्म में से किसी भी चीज का। ठीक है, बिशयइन किसी भी चीज का, मिन इल्मी ही उसके इल्म में से, इल्ला मगर बिमा शाह उसके जो के वो चाहे। मतलब ये कि अल्लाह सिर्फ और सिर्फ अल्लाह ताला का इल्म ही ऐसा है जो कि कामिल है और जो कि लामहदूद है। ठीक है, और अल्लाह ताला के इल्म में से हम कुछ भी नहीं हासिल कर सकते सिवाय उस इल्म के जिसको के अल्लाह चाहे हमें देना। तो हम अपनी मर्जी से अल्लाह ताला के इल्म में से किसी भी चीज का अहाता नहीं कर सकते, किसी एक चीज को भी हासिल नहीं कर सकते, समझ सकते अपनी मर्जी से, लेकिन अगर अल्लाह ताला चाहे तो अल्लाह ताला हमें वो सारा इल्म, जितना इल्म अल्लाह ताला हमें देना चाहे वो हमें बता दें, समझा दें, सिखला दें, और उसके ऊपर फिर अमल करवा दें, और उसको आगे समझाने का तरीका भी बता दें। ठीक है, तो ऊपर क्या बात हो रही थी, सदकात की, सदकाते जारिया की, सय्यात की, सय्यात जारिया की, ये भी एक इल्म है ना, एक तरह का इल्म है। तो मुझे नहीं पता कि मेरे लिए क्या चीज, फॉर एग्जाम्पल हो सकता है कोई ऐसी चीज मेरे लिए सदका जारिया बन गई जो मुझे पता भी नहीं है। नंबर 2, ये भी हो सकता है जैसे मैंने वैसे ही किसी को पैसे दिए थे, मैं लेना भूल गई, फॉर एग्जाम्पल उसने आगे वो मदरसे में दे दिए, अब वो मेरे लिए सदका जारिया बना हुआ है ना, लेकिन मुझे पता ही नहीं है। और दूसरा, कोई बुराई भी ऐसी हो सकती है, फॉर एग्जाम्पल मैंने किसी कुछ बुरा करके मैं भूल गई थी, या कहीं मैं कुछ फेंक के भूल गई, गलती से फेंक दिया ऐसे समझे, गिर गया कुछ ना, केले का छिलका गिर गया, अब सारे से स्लिप होके गिरे जा रहे हैं, गिरे जा रहे हैं, गिरे जा रहे हैं, तो ये मेरे अकाउंट में ऐड होता जा रहा है, अब मुझे पता ही नहीं है। ठीक है, तो ये सब कुछ भी इल्म के अंदर ही आता है। तो कोई भी, और ये सब अल्लाह ताला के इल्म में है, अल्लाह ताला ही बेहतरीन अदल कर सकते हैं, और हमारे अकाउंट में ना एक एक चीज हमारे आमाल नामे में लिख सकते हैं। कौन लिख सकते हैं? सिर्फ और सिर्फ अल्लाह ही है, अल्लाह ही जानता है। हमें खुद हमारे अपने आमाल 100% नहीं पता होते, या कुछ ना कुछ जैसे मैंने बताया किसी ने मेरे बिहाफ पे कोई काम किया है वो मुझे नहीं पता। ठीक है, तो सिर्फ और सिर्फ अल्लाह ताला को ही पता है सब कुछ, अल्लाह को ही पता है, अल्लाह के इल्म का हम अहाता कर ही नहीं सकते।
मगर जो इल्म वो हमें देना चाहे, जो वो हमें बताना चाहे। और ये याद रखिएगा कि इल्म जो है ना वो इंसान की मीरास होती है। इंसान इल्म जो है ना उसको बनाता नहीं है, उसको इन्वेंट नहीं करता, वो कोई उसकी अपनी इल्म जो है ना वो मेरा अपना, मेरी अपनी कोई ओनरशिप नहीं है किसी भी इल्म के ऊपर, किसी भी इंसान की नहीं है। इल्म क्या होता है? मीरास होता है, जो ट्रेवल करता है, पुरानी जनरेशन से अगली जनरेशन के पास आता है, अगली जनरेशन से फिर आगे जाता है, वहां से फिर मजीद आगे जाता है। और हर कोई ना अपनी कैपेबिलिटी के मुताबिक, अपनी बिसात के मुताबिक उसमें एडिशंस करता रहता है। जैसे अल्लाह ताला हर नस्ल को, हर जनरेशन को कुछ ना कुछ नया सिखाते हैं, नया बताते हैं। वो भी इंसान अब खुद से नहीं करता, वो भी अल्लाह के सिखाए हुए में से ही करता है। तो जैसे मैंने पीछे कुछ सीखा और उसको उसमें फिर मजीद एडिशन कुछ ना कुछ ऐड करके कोई अच्छी बात, कोई अच्छी चीज, कोई अच्छे तरीके से बयान करना। मोस्टली कंटेंट सेम ही होता है, उसको सिर्फ बयान करने का तरीका डिफरेंट होता है। ठीक है, तो वो फिर मैं आगे पास ऑन कर दूंगी और आगे वो फिर इसी तरह ट्रेवल करता जाएगा। हर तरह के इल्म की बात कर रहे हैं कि हर तरह का इल्म इसी तरह ही होता है इंसान को। इसलिए कभी भी इल्म के ऊपर तकब्बुर नहीं करना चाहिए। इल्म का जो नेचुरल रिस्पॉन्स है ना, इल्म हासिल करने का, नॉलेज गेन करने का जो नेचुरल रिस्पॉन्स है वो क्या है? वो सिर्फ और सिर्फ ह्यूमिलिटी है, वो आजिज़ी है, वो तकब्बुर है ही नहीं। तकब्बुर फिर जो चीज़ अपनी ही नहीं है उस पर क्या तकब्बुर करना? समझ आ रही है ना? कोई चीज़ मेरी अपनी हो तो मैं उस पर तकब्बुर भी करूँ, तो इस पर कोई किसी किस्म का कोई तकब्बुर नहीं बनता। और इल्म क्या है? ट्रैवल करता है, वो दिया हुआ है और उसे दिए हुए में से हम आगे दे रहे होते हैं। ठीक है, अल्लाह का दिया हुआ, तो अल्लाह का तमाम इल्म उसमें है ना। सूरतुल कहफ की आखिरी आयत, आयत में क्या है जो बिल्कुल आखिरी आयत है, इसमें अल्लाह ताला क्या कहते हैं कि अगर सारा समंदर जो है ना, दुनिया के ऊपर जितने समंदर है, 70% ऑफ द लैंड इज वाटर, ऑफ द अर्थ इज वाटर, उस सारे पानी की अगर स्याही बन जाए ना, सारे पानी की, और उस स्याही से अगर अल्लाह ताला का इल्म लिखा जाए तो वो भी कम पड़ जाएगी, वो भी अल्लाह का मुकम्मल इल्म नहीं लिख सकती। इतना लामहदूद इल्म है अल्लाह ताला का, तो उसमें से अल्लाह ताला जो चाहते हैं वो हमें देते हैं। आगे देखिए, नेक्स्ट सेंटेंस नंबर 7। वसिया कुर्सीयुहुस समावाति वल अर्दा, घेर रखा है उसकी कुर्सी ने आसमानों और जमीन को। ठीक है, कुर्सी मैंने आपको बताया था ना, इस आयत के अंदर कुर्सी का जिक्र आएगा। एक तो कुर्सी का जो मीनिंग है वो मैं आपको बता चुकी हूँ, अर्श के एतबार से जो कुर्सी का मीनिंग है ना, कि कुर्सी अर्श, आपको पता है अर्श अल्लाह ताला का थ्रोन है। ठीक है, जिस पर अल्लाह ताला मुस्तवी है, जो अल्लाह ताला हमें कुरान मजीद में बताते हैं। और दूसरा कुर्सी, कुर्सी क्या चीज़ है फिर? कुर्सी वो जो के बेसिकली फुट स्टूल है, ठीक है, कदमों की जगह है, डेट इज कुर्सी। तो हमारी कुर्सी वाली कुर्सी नहीं है, कुर्सी इज अ डिफरेंट थिंग, कुर्सी इज अ फुट स्टूल। तो एक तो ये मतलब है इसका कि वो इतनी बड़ी है कि उसने घेर रखा है आसमान और जमीन को, यानी आसमान और जमीन से भी बहुत बड़ी है। और हमने हदीस पढ़ ली थी कि उसका साइज क्या है, उसके सामने ये जो आसमान और जमीन है, पूरी कायनात है, वो सिर्फ और सिर्फ एक अंगूठी के बराबर है। ठीक है, दूसरा इसका मतलब क्या है? कुर्सी का दूसरा मतलब भी लिया गया है। और जैसे होता है ना, किसी के पास कोई चीज हो तो उस चीज के एतबार से उसकी उसकी जो कुदरत है, उसकी जो अथॉरिटी है, या उसकी जो पावर है, उसको कैलकुलेट किया जाता है, उसको समझा जाता है। ठीक है, तो उसकी कुर्सी ने आसमान और जमीन को घेर रखा है, इसका ये भी मतलब लिया गया है कि अल्लाह ताला का इकतदार, उसकी कुदरत और उसका जो इख्तियार है ना, वो पूरी की पूरी कायनात पर हावी है। ये भी इसका मतलब लिया गया, पूरी कायनात पर छाया हुआ है अल्लाह ताला का इख्तदार और अल्लाह की कुदरत। आगे देखिए, नंबर सेंटेंस नंबर 4, 4, 8 और 9, नंबर 9, 7, 8, नंबर 8। वला यऊदुहु हिफ्ज़ुहुमा, वला यऊदुहु, और नहीं थक थकाती उसको हिफ्ज़ुहुमा, उन दोनों की हिफाजत, उन दोनों की हिफाजत। हुमा का सीगा आपको पता है ना, हु हुमा हुम, ठीक है, इस तरह होता है ना। हु क्या है? सिंगुलर, वो वाहिद, वो अगर हमने कहना है,
और फिर हुमा यानी वो दोनों, तस्निया का जो सीगा है, और फिर हुम जमा का सीगा जो है वो सारे के सारे, वो सब। तो हिफ्ज़ुहुमा उनकी हिफाजत, हाफा दुआ ही इसका रूट वर्ड है। तो अल्लाह को उसकी उन दोनों की हिफाजत नहीं थकाती, मतलब क्या है, अल्लाह ताला की कुदरत है, अल्लाह ताला का इख्तदार है आसमान और जमीन के ऊपर, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि अल्लाह ताला अपने कुदरत या इख्तदार या और जो भी हम इंफॉर्मेशन अल्लाह के बारे में हमें मिल रही है उसमें से किसी भी वजह से हम ये समझें कि अल्लाह ताला को किसी किस्म की कोई भी एग्जर्शन होती होगी, कोई एग्जॉस्ट होंगे अल्लाह ताला, कुछ टायर्डनेस फील होती होगी, ऐसा कुछ भी नहीं है। ये सारा का सारा कुछ क्या है, ये सारा सारा कुछ इंसान की ही करेक्टरिस्टिक्स है और इंसान की ही कमियां है, कि इंसान जब काम करता है ना कुछ भी, चाहे वो सिस्टमेटिकली काम करे या अनऑर्गेनाइज्ड काम करे, लेकिन इंसान वो हस्ती है जो कि काम करके थक जाता है। अल्लाह ताला के हाथ में पूरी कायनात है, पूरी कायनात कब्जे कुदरत में है किसके, अल्लाह ताला के, लेकिन वो पूरी कायनात को सिस्टमेटिकली चलाना ये सब कुछ और उसकी हिफाजत अल्लाह ताला को नहीं थकाती। ऊपर हमने क्या पढ़ा था, अल्लाह ताला को ना नींद आती है ना ऊंघ आती है, यानी हम लोग अगर कोई इंसान अगर कोई काम करता है तो वो थक जाता है तो उसको थकावट भी होती है, उसकी थकावट की वजह से उसको ऊंघ भी आती है और उसी की वजह से उसको नींद भी आती है, लेकिन अल्लाह ताला के लिए ऐसा कोई सिलसिला नहीं है। अल्लाह ताला इस सब से दूर है, इस सब से पाक है। तो किसी आसमानों और जमीन की हिफाजत, उसको कायम रखना, ऊपर हमने अल हय्य और अल कय्यूम दोनों अल्लाह ताला के जो नाम इस मुबारक है उनका जिक्र भी पढ़ा है ना ये आयतुल कुर्सी के दूसरे सेंटेंस में। तो इस सब को कायम रखना इस अल्लाह ताला पर किसी तरह भी भारी नहीं है, गरा नहीं गुजरता। सही, आगे देखिए, फहुवल और वो अल अलियु बहुत बुलंद है, अल अजीम बहुत अजमत वाला है, बहुत बुलंद है अल्लाह ताला और बहुत अजमत वाला है, यानी अल्लाह ताला की किबरियाई बयान की जा रही है कि अल्लाह ताला से बड़ा कोई भी नहीं है, किबरियाई सिर्फ और सिर्फ अल्लाह ही के लिए है। तो जो आयतुल कुर्सी में अल्लाह ताला की शान बयान की गई है, जिसकी ये शान होगी, जिसकी ये वाली खसूसियात होंगी, वही सबसे बड़ा होगा ना, उसी की किबरियाई होगी, जिसके हाथ में है आसमान और जमीन कायनात, जिसके लिए मुसख्खर हुई हुई है कायनात, जिसकी मर्जी के बगैर कोई बोल भी नहीं सकता, जिसकी मर्जी के बगैर हम कोई इल्म भी नहीं ले सकते, वही सबसे बड़ा होगा ना, फिर वही उसी की किबरियाई होगी। तो अगर बड़ा सबसे वो है तो फिर चलेगी किसकी, चलेगी भी उसी की, उसी की मर्जी चलेगी, उसी का हुक्म चलेगा, उसी की हमें माननी पड़ेगी, हमारी तो फिर उसके सामने चल ही नहीं सकती। ठीक है, तो ये कॉन्सेप्ट हमें एंड में दिया जा रहा है आयतुल कुर्सी के। तो आयतुल कुर्सी को हमने फर्स्ट सेंटेंस, अब हम साथ साथ ना इसका थोड़ा कंपैरिजन करते जाएंगे। वन, एक सेकेंड मैं इसे काउंट कर लूँ, 1 2 3 4 5, ठीक है, 6 7 8 9, यस। अच्छा, फर्स्ट सेंटेंस जो है ना कंप्लीट, उसको देख लीजिए, अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल कय्यूम, ये पूरा। सेकेंड लेक्चर में मैंने इसको 2 में डिवाइड कर दिया था, वैसे ये पूरा फर्स्ट एक सेंटेंस है। तो फर्स्ट सेंटेंस में क्या है, अल्लाह ताला का तआरुफ है, अल्लाह ताला के अस्माउल हुस्ना का बयान है, ठीक है, अल्लाह ताला के नाम मुबारक क्या है, अल्लाह जो इसमें जलाला है, अल्लाह ताला का जाती नाम है, एंड देन देयर इज इलाह, इलाह भी अल्लाह ताला का नाम है, एंड देन अल हय अल कय्यूम, और लास्ट सेंटेंस देखिए इसी आयत का, वहुवल अलीयुल अजीम, यहाँ पर भी हमें अल्लाह ताला के दो अस्माउल हुस्ना ही पता चल रहे हैं कि अल्लाह ताला बुलंद तर हैं और अल्लाह ताला अजमत वाले हैं। तो ये स्पेसिफिक अल्लाह ताला के इंट्रोडक्शन, अल्लाह ताला की खसूसियात के जरिए से इस आयत के पहले जुमले में और आखिरी जुमले में मौजूद है। फिर सेकेंड एंड सेकेंड लास्ट को देखिए, नंबर 2 एंड सेकेंड लास्ट, इसका कंपेरिजन कीजिए, ला ताखुजुहु सिनतुम वला नौम, और सेकंड लास्ट क्या है, वला यऊदुहु हिफ्ज़ुहुमा, ऊपर क्या है सेकंड में कि उसको नींद आती है ना ऊंघ आती है,
और सेकंड लास्ट में अल्लाह ताला ने कहा कि उसको थकावट भी नहीं होती। तो आप देख रहे हैं इन दोनों के, इन सारे सेंटेंसेस में आपस में भी कितना ज्यादा लिंक है, कितना ज्यादा जो इनका कंटेंट है वो मैच करता है। इसके अंदर जो हमें अल्लाह ने इल्म दिया वो कितना ज्यादा एक दूसरे से रिजेम्बल कर रहा है, एक जैसा है ना। तो अल्लाह को ना नींद आती है ना ऊंग आती है, और ना ही अल्लाह ताला थकते हैं इनकी हिफाजत से। आगे देखिए नंबर थर्ड सेंटेंस एंड थर्ड लास्ट, थर्ड एंड थर्ड लास्ट को देखिए, लहू माफिस समावाती व माफिल अर्द, अल्लाह के लिए ही है जो आसमान और जमीन में है। और थर्ड लास्ट क्या है, वसिया कुर्सी यह समावाती वल अर्द, उसकी कुर्सी ने घेर रखा है आसमानों जमीन को। तो आसमानों जमीन का ही जिक्र है थर्ड सेंटेंस में, और थर्ड लास्ट में भी आसमानों जमीन का ही जिक्र है। क्या जिक्र है, हमने पढ़ लिया था ऊपर थर्ड आयत में बात हो रही है कि जो कुछ भी जानदार और बेजान चीज आसमानों जमीन के अंदर है, आसमानों जमीन में है, उस सब को अल्लाह ने ही तख्लीक किया, और सब कुछ अल्लाह ही के आगे अल्लाह ही की इबादत में लगा हुआ है, और अल्लाह ही की फरमा बरदारी में बिजी है। और थर्ड लास्ट में हमने क्या देखा था कि अल्लाह ताला का ही इक्तदार है, और अल्लाह ताला की ही कुदरत है। इक्तदार अथॉरिटी होती है, और कुदरत इज पावर, ठीक है, एंड अथॉरिटी एंड पावर, इनमें थोड़ा सा डिफरेंस होता है। तो दोनों अल्लाह ताला ही के पास है, आसमानों जमीन को घेर रखा है उसने। नेक्स्ट सेंटेंस देखिए, नंबर फोर एंड फोर्थ लास्ट, मंजल्लज़ी यशफ़ऊ इंदहू इल्ला बिइज़्निही, उसकी इजाजत के बगैर कोई भी शिफात नहीं कर सकेगा। कौन है जो शिफात कर दे उसकी इजाजत के बगैर, सही। और नीचे देखिए फोर्थ लास्ट, वला युहीतून बिशैई मिन इल्मिही इल्ला बिमा शा, और उसके इल्म के में से किसी भी चीज का कोई अहाता कर ही नहीं सकता। तो दो इन्फॉर्मेशन हमें वो बताई जा रही है जिसमें के एक्सेप्शन हैं, इल्ला वाली इन्फॉर्मेशन है जिसके अंदर। तो फोर्थ सेंटेंस में बताया जा रहा है कि अल्लाह कोई शिफात ही नहीं कर सकता अल्लाह की मर्जी के बगैर, और नीचे क्या है, कोई अल्लाह के इल्म का अहाता कर ही नहीं सकता सिवाय उसके के जिसको अल्लाह ताला इल्म दे। तो अल्लाह ताला का इल्म वो भी कोई नहीं ले सकता, और अल्लाह ताला की ही शिफात है उसको भी अल्लाह के इज्जन के बगैर कोई नहीं लग सकता, जिसको कि अल्लाह ताला इजाजत दें कि अच्छा तुम शफात कर दो, या जिस किसी को अल्लाह ताला इल्म दें कि ये इल्म तुम्हारा है, तुम इसको इस्तेमाल करो जो भी करना है, समझ आई। तो ये दो एक्सेप्शंस हमें फोर्थ एंड फोर्थ लास्ट में पता चल गई। एंड देन द सेंट्रल सेंटेंस जिसका मैंने ऑलरेडी बता दिया, दरमियान वाले जुमले का स्ट्रक्चर के हिसाब से, या आलमु मा बैना अईदीहिम व मा खल्फहुम, अल्लाह को पता है जो कुछ भी पहले है और जो बाद में, यानी पहले जो हमने चार आयतों में सीख लिया पढ़ लिया, और जो बाद में भी है आयतुल कुर्सी के अंदर, वो सब का सब किसके इल्म में, सिर्फ सिर्फ अल्लाह सुबहानहु व तआला, अल्लाह रब्बुल इज्जत के इल्म में ही है, अल्लाह ताला ही जानते हैं। और जी फिर जो कुछ भी हमने अमल किया है इस पहली चार आयतों के ऊपर, और जो भी हमने अमल किया है आखिरी चार आयतों के ऊपर, उस सबको अल्लाह ताला जानते हैं। हमें नदिया के तला को ये पता होता है कि क्या होना वाला है, हम क्या करने वाले हैं। तो ठीक है, अच्छा, ये इस तरह के ये जो सवाल है ना, आपको पता है तकदीर से रिलेटेड जो क्वेश्चंस हैं इनका डिटेल्ड आंसर होता है, तो इसका आंसर मैं ग्रुप में ही दूंगी। इस तरह के जो भी आपको क्वेश्चंस याद आते हैं ना, ग्रुप में पूछ लिया करें, आपको पता ना मैं उसी दिन आंसर कर देती हूँ। तो ग्रुप में मैं इंशाल्लाह आपको इसका रिप्लाई कर दूंगी, कॉपी पेस्ट करके अपने ग्रुप में भेजना है। और तकदीर के सवालों का जवाब आपको पता है थोड़ा डिटेल्ड होता है, समझाना होता है, और तकदीर ऐसी चीज है जिसके बारे में आपसे सलम ने बहुत ज्यादा पूछने से मना किया अलबत्ता, लेकिन खैर आप ग्रुप में भेजिएगा तो मैं इंशाल्लाह आपको डिटेल में इसका जवाब दे दूंगी, ठीक है। तो ये आयतुल कुर्सी है जिसमें मैंने आपको बताया था अल्लाह ताला का तआरुफ हम पढ़ने के लिए जा रहे हैं, हम उसको डिटेल में पढ़ेंगे। आयतुल कुर्सी उन आयात में से है जो अल्लाह ताला के बारे में हमें डिटेल में बताती है, और जो अल्लाह ताला के बारे में हमें वो इन्फॉर्मेशन देती है जो कि हमें इकट्ठी कंप्लीट इस तरह के पैकेज डील में कहीं और पर नहीं मिलती, एक आयत में खसूसन, एक ही आयत में मौजूद। इस वजह से ये आयत क्या है, ये आयत बुलंद तरीन अजमत वाली ये आयत है, ठीक है, बहुत बड़ी आयत है ये, अजीम स्टेटस वाली आयत है ये,
ग्लोरी वाली आयत है, शान और शौकत वाली आयत है ये। अब समझ आ रही है ना ये आयत क्यों है इस तरह। और ये आयत जब भी आप पढ़ेंगे आप अल्लाह ताला की तारीफ बयान कर रहे हैं, और जब आप अल्लाह ताला की तारीफ बयान करेंगे तो आप जो दुआ करेंगे वो कबूल होगी, आप अल्लाह ताला आपके फिर हिफाजत करेंगे। और ये एक आयत आपको हर नमाज के बाद पढ़ने पर जन्नत में जाने के लिए काफी हो जाएगी। तो ये फजीलत इस आयत की क्यों है अब इंशाल्लाह आपको समझ आ गई होगी। और जब भी अब आपने इंशाल्लाह आयतुल कुर्सी पढ़नी है, दिन में आप बहुत दफा पढ़ते हैं और बहुत दफा पढ़ने का हुक्म भी है और आप पढ़ते भी हैं और बच्चों को भी पढ़वाते हैं, बच्चों को सिखाएं, तो उस सब के दौरान फिर जो इसकी ट्रांसलेशन है, जो इसका तर्जुमा है, जो इसकी तफसीर है, वो आपके जहन में आनी चाहिए, ठीक है। और इसको एक एक जुमले को ब्रेक करके पढ़ा करें जब आयतुल कुर्सी पढ़ते, तेजी तेजी में ना पढ़ा करें, तेजी तेजी में पढ़ के बस फौरन एंड कर दी और बात खत्म कर दी। आराम आराम से आयतुल कुर्सी को पढ़िए, एक एक जुमला करके पढ़िए और उसको इंटरनलाइज कीजिए। तो जिस चीज को आप इंटरनलाइज करेंगे डेफिनेटली उसका सवाब बढ़ जाता है और उसका असर भी बढ़ जाता है और उसका इल्म भी अल्लाह ताला आपको ज्यादा देते और उसके ऊपर अमल भी बढ़ जाता है, ठीक है। तो ये सारे बेनिफिट्स जहन में रखते हुए आप इंशाल्लाह अब इसको हमेशा मायने इसका याद रखिएगा और अल्लाह ताला की शान और शौकत जो इस मुकम्मल आयत के अंदर हमें बताई जा रही है उसको इंशाल्लाह याद रखिएगा। और अगली आयत जो है वो बेसिकली थोड़ी सी तो मैंने आपको पहले भी एक्सप्लेन की है, सिर्फ मैं ये बता दूं, फर्स्ट पोर्शन स्टार्ट करेंगे फिर हम एंड नहीं करेंगे साथ को। ला इकराहा फिद दीन, दीन में कोई जबर नहीं है। खत तबैयन रुश्त मिनल गय, अल्लाह ताला ने अच्छाई को, हिदायत को गुमराही से वाजे कर दिया है। अब देखिए ऊपर 255 आयतों तक जो आपने पढ़ा है ना, अल्लाह ताला कह रहे हैं तुम्हें वाजे हो गया है, तुम्हें क्लियर हो गया है कि अल्लाह कौन है, दीन क्या है, दीन इलाही अल्लाह ताला का जो दीन है वो क्या है, ये किताब कुरान मजीद क्या है और इसके अंदर ये बात क्या कह रही है, ठीक है। कुरान मजीद हमें क्या बता रहा है, क्या कह रहा है, तो ये सारी इंफॉर्मेशन जो अल्लाह ने हमें दी है, और जब अल्लाह का इंट्रोडक्शन भी मिल गया मतलब हमें क्लियर हो गया कि मुशरिकीन जिन खुदाओं की पूजा कर रहे हैं वो झूठ है, वो गुमराही है, हक ये है, सच ये है। तो जब सच और गुमराही अलग अलग हो गए, वाजे हो गए, तो हर एक को फिर दीन की तरफ आना चाहिए, हर एक को फिर दीन इस्लाम की तरफ आना चाहिए, क्योंकि ये फितरत की भी आवाज है, ठीक है। हमारी फितरत के अंदर भी अल्लाह ने यही दीन रखा है। तो अगर फिर भी कोई नहीं आता ना, तो दीन में दाखले पर जबर कोई नहीं है, ठीक। तो इंशाल्लाह इसको हम फर्दर डिटेल में पढ़ेंगे। इस आयत का जो शान नजूल है ना, जिस वजह से ये आयत नाजिल हुई थी, लाइक रहा फिर दीन, वो भी हम इंशाल्लाह कल पढ़ेंगे और इसको कल कंप्लीट करेंगे। वाखिर दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, सुभानक अल्लाहुम्मा व बिहमदिक नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता नस्तग़फिरुका व नतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।